स्कॉर्पियो S5 BS6 इसमें DPF यूरिया का प्रॉब्लम आ गया। कुंभ के मेले में जाकर आते टाइम इसमें यूरिया टैंक में पत्थर लग गया, जिसके कारण से यूरिया पाइप, इसका मोटर, हर चीज़ टूट गया, सब टूट गया। अभी यहाँ पे नया पाइप लगाया हूँ, नया मोटर भी नया ही लगा हूँ। ये पहले का मोटर है जो ख़राब हो गया। इसमें रेड और एमसील लगाया, फिर भी नहीं, लीकेज बंद नहीं हुआ, लीकेज हुआ, इससे सक्सेस नहीं हुआ। अभी इसमें कोड लिखा आ रहा है, वैसे आज से लिखा था 800 किलोमीटर में इंजन ऑफ लिखा आ रहा था, अभी लिखा आ रहा है DPF एरर, नो स्टार्ट इंजन 270 किलोमीटर। इसमें DPF का लाइट, चेक इंजन लाइट सब है। अभी गाड़ी इंजन स्टार्ट करते और जैसे DPF का लाइट, वाटर एंड फ्यूल, चेक इंजन सब लाइट जला हुआ है। अभी देखते हैं कि स्कैनर पे इसका फॉल कोड क्या है। और थिंग टूल मास्टर है, थिंग टूल मास्टर से स्कैनिंग करते हुए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। इंटेलिजेंट डायग्नोस, महिंद्रा इंडिया डायग्नोस, व्हीकल सिलेक्शन VS6 UDCS MDG VS6 का एशिया में रीड फॉल्ट कोड। अभी ये फॉल्ट कोड आ रहा है करंट में, अभी क्लियर करके देखते हैं। वो गाड़ी स्टार्ट है इसलिए क्लियर नहीं होगा गाड़ी। फॉल्ट कोड क्लियर करके देखते हैं क्लियर होता है कि नहीं। फॉल्ट कोड क्लियर नहीं हो रहा है, अभी इस पर काम करके देखते हैं। पहले इसमें रूटीन टेस्ट करके देखेंगे, अगर रूटीन टेस्ट सक्सेसफुल हो गया फिर रूटीन टेस्ट। अभी गाड़ी इंजन हीट है इसलिए टाइम लगेगा, अभी ठंडा होने के बाद वीडियो दिखा रहे हैं रूटीन टेस्ट करके। अभी रूटीन टेस्ट करके देखते हैं, अगर फर्स्ट फिलिंग टेस्ट अगर सक्सेस नहीं हुआ तो वायरिंग और रिले को चेक करके देखेंगे। अभी एक वन बाई वन स्टेप से करके देखेंगे कि हो रहा है कि नहीं। 3-4 स्टेप करके देखने से पता चल जाएगा कि अपना DPF मोटर सही है कि नहीं। फर्स्ट फिलिंग टेस्ट, और इसका इंजेक्टर भी खोल के रखा, साफ इंजेक्टर में कचरा था वो भी साफ़ कर दिया। अब इंजेक्टर में फर्स्ट फिलिंग टेस्ट देखते होता है कि नहीं। फर्स्ट फिलिंग टेस्ट हो रहा है, अभी देखते हैं फर्स्ट फिलिंग टेस्ट होता है कि नहीं। सक्सेसफुल हो गया। और प्रेशर टेक करके देखते हैं ये सक्सेस होता है कि नहीं। इंजेक्टर है, अभी हो रहा है, अभी परमिशन टेस्ट भी सक्सेसफुल हो गया। अभी यहाँ पे भी सक्सेसफुल आ जाएगा, थोड़ा टाइम लगता है आने में, सक्सेसफुल हो जाएगा। ये टेस्ट भी सक्सेसफुल हो गया, अभी दूसरा टेस्ट करके देखते हैं। टैंक टेस्ट, ये टेस्ट भी सक्सेसफुल होने पर अपना उसके बाद गाड़ी रोड पे चला के उसके बाद कोड चला जाएगा अपना।
अभी देखते हैं नीचे लीकेज है नहीं कि मतलब जो पुराना वाला था उससे तो यूरिया गिर रहा था, इससे यूरिया नहीं निकल रहा है। पूरा साक्षी का काम हुआ, अच्छा हो गया। और ये यूरिया मोटर 3 लाया था कस्टमर ने 2 यूरिया मोटर लाया था जो डुप्लीकेट था, इससे काम नहीं बना। इसलिए कोई भी डुप्लीकेट मोटर मत लगाना, ओरिजिनल ही लाना, ओरिजिनल से ही सक्सेस होगा। यूरिया फेंक रहा है। अभी इंजेक्टर फिटिंग कर दिया, इंजेक्टर यूरिया टैंक सब फिटिंग करने के बाद गाड़ी रोड पे चला के उसके बाद कोड दिखाते जाते हैं कि नहीं। अभी गैरेज पे कितना काम है देखिए। अभी DPF का ही प्रॉब्लम है इसमें भी। हमारे पास ज़्यादा DPF का प्रॉब्लम आता है, BS6 का यूरिया वाला। तो कोई किसी भाई को अगर यूरिया का प्रॉब्लम हो रहा है तो हमसे कांटेक्ट कीजिए, हम कोई सॉल्यूशन या ठीक करके देंगे। कोई भी चीज़ भी चाहिए, कोई पार्ट्स वो भी मिल जाएगा, जेन्युइन पार्ट्स। हम लोग पूरा छत्तीसगढ़ में किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम हो हम लोग ठीक करके देंगे। पूरा छत्तीसगढ़ में कहीं पे भी चाहिए तो कोई भी प्रॉब्लम हो बालाजी मोटर्स पे कॉल करना, आपको प्रॉब्लम सॉल्यूशन मिल जाएगा। ये स्कॉर्पियो S5 BS6 कुंभ के मेले में गया था, आते टाइम इसके यूरिया टैंक में पत्थर लग गया, जिसके कारण से यूरिया टैंक का मोटर टूट गया, जिससे और यूरिया प्रॉब्लम आ गया। अभी इसके वजह से यूरिया पाइप भी टूटा, पाइप नया लगाया, नया पाइप है, नया पाइप यूरिया पंप नया, हर चीज़ नया लगाया। उसके बाद इसका हर टेस्ट किया, हर टेस्ट सक्सेसफुल हो गया। अभी करंट में है, अभी गाड़ी चला के देखते हैं कि प्रॉब्लम जाता है कि नहीं। अरे चलते चलते अपने आप ही कोड हेल्ड में चला जाएगा। अगर हेल्ड में नहीं गया तो जो कोड करंट में आएगा दूसरा कोड, उस कोड पे काम करना पड़ेगा, उसके बाद ही जाएगा। अभी चला के देखते हैं कि कोड जाता है कि नहीं। अभी रोड में जैसे 15-20 किलोमीटर चलाना पड़ेगा, 15-20 किलोमीटर चलाने से ही इसका कोड पता चल जाएगा जा रहा है कि नहीं। अभी भी करंट में है, दूसरा कोई कोड आया भी नहीं। अभी रोड पे चला के देखते क्या होता है। बालाजी मोटर्स को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे नए नए वीडियो देखिए। अभी कोड तो चला गया, क्लस्टर मीटर पे कोई लाइट भी शो नहीं कर रहा है। अभी इंजन डिब्बे विराट वाला कोड भी चला गया, अभी कोई कोड नहीं है, पूरा ठीक हो। DPF लाइट भी चला गया। स्कैनर पे तीनों कोड हेल्ड पे चला गया, तीनों कोड। और एक साथ में कोड आया जो वाटर डिटेक्ट इन फ्यूल का, ये फ्यूल फिल्टर का असेंबली का प्रॉब्लम है, इसी कारण से कोड आया। वैसे गाड़ी पूरा ओके हो गया। अभी चला के आया, कोड हेड में चला गया, कोड हेड में चला गया। अभी मीटर में कोई लाइट भी शो नहीं कर रहा है, पूरा ओके हो गया। अभी कोड क्लियर करके देखते हैं। हाँ पूरा कोड चला गया, मतलब DPF प्रॉब्लम अभी सही हो गया।